नमक ले जाने वाली जो ट्रेन होती है वो लोहे की नहीं होती है, लकड़ी की होती है। नमक ले जाने वाली ट्रेन की जो बॉडी होती है, चक्का होगा लोहा का होगा, बट जो बॉगी होता है ना, वो वैगन, वो किसका होता है? लकड़ी का होता है, क्योंकि लोहा को ना नमक क्या करेगा? गला देगा। तो नमक ले जाने वाली ट्रेन कैसी होती है? लकड़ी की। तो पूरे भारत में यही एगो लकड़ी वाली ट्रेन चलती है यहाँ पे, और उसी ट्रेन के पास पीके क्या करता है? उतरता है। देखिएगा ना वहां पे ना एगो बुढ़ऊ उसका ना रिमोट लेके भाग जाता है, ट्रेन वहां पे चढ़ जाता है, आई पीछा करता है तो ट्रेन पे से नमक उठा के इसकी आंखिया में फेंक देता है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया यहाँ पे?